पहले हम आपको बताएंगे प्रीमा सीरीज के नाम से इन्होंने एक मॉडल लॉन्च किया है और इंतहाई स्टेनलेस स्टील की शीट के साथ एक बहुत ही खूबसूरत कलर जो है ना उन्होंने दिया है। अब हम इसके फीचर की थोड़ी सी बात करते हैं। तो नीचे वाला पोर्शन और ऊपर वाले पोर्शन का इवेपोरेटर जो है ना वो डिफरेंट किया है। अंदर एयर लगी हुई है, यहाँ पे इस जगह से इसकी एयर आएगी। ये इसका ड्यू फिल्टर लगा हुआ है जिसके अंदर उन्होंने एक लाइट भी दी है। एक इसके अंदर यहाँ पे भी है, एयर के लिए जगह बनाई हुई है। इसके अंदर एक डिफरेंट चीज उन्होंने हमें ये दी है जो इससे पहले मेरा नहीं ख्याल है किसी भी पाकिस्तान के अंदर किसी भी फ्रिज या इंपोर्टेड फ्रिज के अंदर या लोकल फ्रिज के अंदर ये चीज थी। वायर इसका ये इसके अंदर जो है ना वो सेफ हो जाएगी। इसके अंदर हमें ये एक आईओ फ्रेश का फिल्टर भी मिल जाता है इसके अंदर। जो अब हम इसकी बात करते हैं बाहर वाले इसके डिजिटल डिस्प्ले की। इसका ये डिजिटल डिस्प्ले है। बैक साइड की बात करें तो पीछे से पूरा कंसील्ड है। अगर आप इसको कैबिन के अंदर भी फिट करना चाहें तो ये फिट हो सकता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मैं चौधरी। आप देख रहे हैं अफलातून चैनल। जैसा कि आप जानते हैं हम हर दफ़ा आपको एक नई प्रोडक्ट का रिव्यू देते हैं। आज हमारे पास डॉलर्स का एक सबसे ज़बरदस्त फ्रिज आया है जो डॉलर्स का 2024 के अंदर उन्होंने डॉलर्स ने सबसे पहले अपना एक नई प्रोडक्ट लॉन्च किया नो फ्रॉस्ट के अंदर, जो लोकल मेड के अंदर उन्होंने टोटल तैयार की है। जैसा कि आप जानते हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर हमारे पास जितना भी नो फ्रॉस्ट फ्रिज जाता है वो सारा इंपोर्टेड होता है, लेकिन डॉलर्स ने पहली दफ़ा पाकिस्तान के अंदर एक लोकल मेड नो फ्रॉस्ट फ्रिज जो है ना वो तैयार किया, जिसके अंदर उन्होंने साइड बाई साइड के अंदर भी बनाया है और एक अप फ्रीजर और डाउन फ्रिज के साथ भी उन्होंने एक फ्रिज बनाया है। आज हम आपको उसका रिव्यू देंगे, आपको उसके बारे में नॉलेज बताएंगे कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, क्या क्या उन्होंने चेंज किया है आम फ्रिज से। हमें अगर नो फ्रॉस्ट हम लेते हैं तो हमें उससे क्या बेनिफिट मिलता है, तो आज हम आपको उसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले हम आपको बताएंगे प्रीमा सीरीज के नाम से इन्होंने एक मॉडल लॉन्च किया है और इंतहाई स्टेनलेस स्टील की शीट के साथ एक बहुत ही खूबसूरत कलर जो है ना उन्होंने दिया है हमें। और ये डॉलर्स की 20 ईयर वारंटी के साथ फर्स्ट टाइम भी वारंटी भी जो उन्होंने जो दी है इसकी वो 20 ईयर की वारंटी दी है उन्होंने। कंप्रेसर वारंटी के साथ है। 4 ईयर इसकी पीसीबी किट की वारंटी है और ये नॉन फ्रॉस्ट फ्रिज है और लोकल मेड के साथ है। सबसे बड़ी जो हमें खुशी की बात है जो डॉलर्स ने हमें पाकिस्तान के अंदर लोकल मेड के अंदर जो उन्होंने सबसे पहले हमें जो फ्रिज दिया है वो नो फ्रॉस्ट लोकल के अंदर दे दिया हुआ है, जिसकी हमें बाद में ये प्रॉब्लम होती थी कि पार्ट्स के वाले से हमें बहुत बड़ा इशू होता था कि अगर कोई नॉन फ्रॉस्ट के अंदर पार्ट्स का इशू आ जाता था तो हमें वो पाकिस्तान के अंदर नहीं अवेलेबल होता था, हमें इंतजार करना पड़ता था। तो इसलिए उन्होंने लोकल के अंदर बना के हमें पार्ट्स की भी जो टेंशन थी वो भी उन्होंने हमारी दूर कर दी हुई है। कोई मसला आएगा 20 ईयर के अंदर कंपनी आपको आफ्टर सेल सर्विस आपके घर तक जो है ना वो प्रोवाइड करके आपको देगी। अब हम इसके फीचर की थोड़ी सी बात करते हैं। तो सबसे पहली बात है ये है SE सीरीज जो इन्वर्टर है ना, SE इन्वर्टर है। स्पेशल एडिशन जो इन्होंने जो इन्वर्टर निकाला है वो ये इसका इन्वर्टर है। और इसके अंदर जो सबसे मेन चीज़ है इसका जो अपर पोर्शन है और जो लोअर पोर्शन है, इन दोनों का जो इवेपोरेटर है वो डिफरेंट है। अगर हमारा नो फ्रॉस्ट फ्रिज की बात करते हैं, जैसे कि आप पहले भी ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे होंगे, तो उसके अंदर क्या था कि इसका जो बैक साइड पे इवेपोरेटर होता है वो एक सिंगल इवेपोरेटर होता है। आप अगर ऊपर फ्रीजर के अंदर कोई चीज़ आपकी ख़राब हो गई है या किसी चीज़ की स्मेल है तो वो नीचे वाले पोर्शन पे भी जा सकती है। इसी तरह उन्होंने डॉलर्स ने क्या किया है, इसका नीचे वाला पोर्शन और ऊपर वाले पोर्शन का इवेपोरेटर जो है ना वो डिफरेंट किया, ताकि आप ऊपर वाले की कूलिंग को अपनी मर्जी से एडजस्ट कर सकते हैं, नीचे वाली कूलिंग को अपनी मर्जी से एडजस्ट कर सकते हैं। -25 डिग्री सेंटीग्रेड तक आप इस नो फ्रॉस्ट फ्रिज की कूलिंग जो है ना वो आप मेंटेन कर सकते हैं, -18 से लेके -25 डिग्री सेंटीग्रेड तक। अब हमारे पास जो पाकिस्तान के अंदर मैक्सिमम जो नॉन फ्रॉस्ट फ्रिज के अंदर जो हमारे पास फ्रिज इस वक्त अवेलेबल है वो -18 तक है, -25 तक। ये पहला उन्होंने फ्रिज बनाया जो -25 डिग्री सेंटीग्रेड पे भी आप इसको वर्क कर सकती है। ये डॉलर्स की फ्रिज है। आप इसको देखें, ये इसके अंदर एयर लगी हुई है, यहाँ पे इस जगह से इसकी एयर आएगी। ये इसका ड्यू फिल्टर लगा हुआ है जिसके अंदर किसी किस्म की स्मेल बैक्टीरिया वगैरह होगा वो उसको किल करके, जो नेगेटिव बैक्टीरिया होता है या पॉजिटिव बैक्टीरिया होता है उसको नेगेटिव बैक्टीरिया को किल करके बाहर फेंक देगा और पॉजिटिव बैक्टीरिया को अंदर ही उसको मैनेज करेगा। इसके ऊपर यहाँ पे उन्होंने एक लाइट भी दी है। एक इसके अंदर यहाँ पे भी है, एयर के लिए जगह बनाई हुई है। एक इस साइड पे है और एक इस साइड पे एयर के लिए उन्होंने जगह बनाई हुई है। ये इनके यहाँ पे भी एयर के लिए जगह बनी है, वो नीचे भी बनी है, एक ये इस जगह भी बनी है। कि आप इसको 5 वे भी कह सकते हैं। 5 वे एयर कूलिंग के साथ ये उन्होंने फ्रिज डिजाइन किया हुआ है। इसके बाद हम इसके नीचे वाले पोर्शन की बात करते हैं। तो ये इसका एक बिग साइज का जो इसका नीचे वाला पोर्शन है, नीचे वाले पोर्शन में भी एयर कूलिंग के साथ है, सेंसर लगे हुए हैं
इसके अंदर एक डिफरेंट चीज़ उन्होंने हमें ये दी है, जो इससे पहले मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी पाकिस्तान के अंदर किसी भी फ्रिज या इंपोर्टेड फ्रिज के अंदर या लोकल फ्रिज के अंदर ये चीज़ थी। इसके अंदर ये नेचर लॉक उन्होंने दिया हुआ है हमें, जो अगर आपने इसके अंदर कोई चीज़ें रखी हैं, जैसे कि आप फ्रूट वगैरह लेके आते हैं, आप सब्जियां लेके आते हैं, उसको आप चाहते हैं कि 20 डेज तक वो आपकी सेफ रहें, तो उसके लिए उन्होंने नेचर लॉक इसके अंदर दिया हुआ है। इसके अंदर एक उन्होंने लाइट भी दी है, जो 3 कलर की लाइट होती है, रेड ब्लू एंड ग्रीन लाइट होती है, जो हमारे सूरज के मुताबिक यहाँ पे वर्क करती है। फॉर एग्जांपल सुबह के टाइम पे एक सूरज जो बड़ी हल्की सी प्यारी सी उसकी रोशनी होती है, ना हमें वो ज़्यादा लगती है ना कम लगती है। फिर सुबह के टाइम उस तरह की होती है, फिर दोपहर के टाइम वो एक बहुत ज़्यादा हीट के साथ होती है, फिर शाम के टाइम फिर वही। तो 3 तरह ये लाइट जो है ना वर्क करती है। साथ में नेचर लॉक, ये दोनों सिंक्रोनाइज होकर काम करते हैं। जैसा कि आपने नीचे कोई सब्जियां वगैरह रखी हैं, ऊपर से ह्यूमिडिटी आ जाती है, आपकी सब्जियां 1 या 2 दिन के अंदर खराब हो जाती हैं। नेचर लॉक की वजह से वो उसको उतनी ही नमी नीचे प्रोवाइड करके देगा जितनी उस प्रोडक्ट को जरूरत होगी। नीचे जो भी आपने चीज़ें रखी हैं उसको जितनी जरूरत होगी वो उतनी ही नमी नीचे जाएगी, अदरवाइज बाकी जितनी भी नमी है वो सारी इस वाले पोर्शन के अंदर, ये मैं आपको दिखाता हूँ निकाल के भी बाहर इसका, ये इसके अंदर जो है ना वो सेफ हो जाएगी। ये इसका नेचर लॉक है, ठीक है। इसके अंदर यहाँ से जैसे इसके ऊपर नमी आएगी वो ये नीचे अब्जॉर्ब कर लेगी, ये वाला हिस्सा जो है। इसके अंदर उन्होंने एक ये फीचर एक्स्ट्रा दिया हुआ है कि अगर आपने इसको नेचर लॉक को बढ़ाना या कम करना है तो आपके पास ये ऑप्शन है। वेजिटेबल के लिए उन्होंने लहदा दिया हुआ है, ठीक है। मीट वगैरह हो या कोई और दूसरी चीज़ें आपने रखी हो, फ्रूट वगैरह हो, तो उसके लिए आपने इसको इस साइड पर कर देना है। या अगर आप बाहर वाली एयर जो फ्रिज के अंदर जो एयर आ रही है, अगर उसको भी आपने मेंटेन करना है तो आप इस साइड पर करके यहाँ से, तो ये आपका एडजस्ट हो सकता है। जितनी भी आपने इसको अप टू 20 डेज तक आप इसको बैकअप दे सकते हैं, ऐसा कंपनी कहती है। फिर इसके अंदर ये बिग साइज का हमारे पास एक बॉक्स आ जाता है, जो वेजिटेबल बॉक्स है। इसके अंदर आप वेजिटेबल वगैरह या आपने फ्रूट वगैरह भी रखनी है, वो भी चीज़ें आप रख सकते हैं इसके अंदर। और इसके अलावा ये हमारे पास फ्रेश जोन है एक इसके अंदर। अगर आपने कोई भी चीज़ फॉर एग्जांपल आप लेके आए हैं, ये एक सबसे बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, ये मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेश जोन के अंदर अगर आप कोई भी चीज़ लेके आए हैं ना, आप बाहर से फ्रीज हुई चीज़ लेके आए हैं, आप चाह रहे हैं कि आपने 3 से 4 घंटे बाद उसको बनाना है या पकाना है, तो फिर आप उसको इस फ्रेश जोन के अंदर रख सकते हैं। वो जिस तरह की चीज़ आप लेके आए ना वो उसी तरह रखिए, उसी तरह इसके अंदर वो सेफ रहेगी। फॉर एग्जाम्पल आप बाहर से फ्रीज हुई चीज़ लेके आए, आप उसको ला के अपने फ्रीजर के अंदर रख देते हैं, आपका फ्रीजर -25 पे कूलिंग कर रहा है, तो वो उसको और फ्रीज कर देगा, ठीक है। बाद में जब आप पकाने लगेंगे तो वो क्या होगा कि वो ज़्यादा फ्रीज हुई होगी, तो आप उसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, आपको फिर वेट करना पड़ेगा। तो इसलिए इन्होंने ये फ्रेश जोन बनाया ताकि कोई भी चीज़ अगर आप बाहर से लेके आए आप उसको ला के फ्रेश जोन में रखें। अगर फ्रिज में रखेंगे तो वो और मेल्ट हो जाएगी, फ्रेश जोन में रखेंगे वो मेल्ट नहीं होगी। जो टेम्परेचर पे आप लेके आए सेम ही टेम्परेचर इसका मेंटेन रहेगा, ताकि आप उसको 2 से 4 घंटे या 5 घंटे बाद जब आप बनाना चाहें तो आप उसको बना सकते हैं। फिर इसके अंदर एक ड्राई बॉक्स दिया उन्होंने, ये हमारे पास इसके अंदर एक ड्राई बॉक्स आ जाता है। कोई भी हमारे घर की कुछ चीज़ें होती हैं जो हमें कहते हैं कि उसके ऊपर ज़्यादा कूलिंग ना हो, जिस तरह हम मेडिसिन वगैरह होती हैं वो हम रखनी होती है, तो वो इसके लिए उन्होंने ये एक ड्राई बॉक्स भी दिया हुआ है। तो इसके अंदर भी हमारा एक बड़ा अच्छा बेनिफिट हमें मिल जाता है। फिर इसके अंदर एक वो सेंसर लगा हुआ है नीचे सामने, उस सेंसर का मैं आपको बताता हूँ क्या करता है। बंद करिए। इसके अंदर हमें ये एक आईओ फ्रेश का फिल्टर भी मिल जाता है इसके अंदर, जो हमारी जितनी भी फ्रिज के अंदर कुछ स्मेल वगैरह होती है ना, उसको भी एक नीचे वाले पोर्शन, जिस तरह मैंने आपको ऊपर ड्यू फिल्टर का बताया था, सेम इसी तरह इसके अंदर उन्होंने आईओ नजर के नाम से एक फिल्टर दिया हुआ है, जो हमारी जितनी भी इसके अंदर फ्रेश चीज़ें होंगी ना, या वो ख़राब होती हैं, स्मेल होती है, एक चीज़ की स्मेल दूसरी चीज़ के अंदर चली जाती है, तो उसको भी जो है ना वो फ्रेश करके जो नेगेटिव एयर होती है उसको बाहर निकाल देगा, पॉजिटिव एयर को जो अंदर वो मैनेज कर देगा। फिर इसके अंदर लाइट उन्होंने देखें बड़ी खूबसूरत दी है साइडों पे, ये लाइट है इसकी 2 लाइटें, एक इस साइड पे है एक इस साइड पे है। ये 12-12 इंच साइज की एक लाइट इस साइड पे है, 12 इंच साइज की एक लाइट दूसरी साइड पे है। तो ये एक इंतहाई ज़बरदस्त इसका ये फीचर है। अब हम इसकी बात करते हैं बाहर वाले इसके डिजिटल डिस्प्ले की। इसका ये डिजिटल डिस्प्ले है। अगर आप इसको 5 वे कूलिंग पे चलाना चाहते हैं तो आप इसको 5 वे कूलिंग पे भी चला सकते हैं। इसके बाद इसके अंदर हमारे पास अपर पोर्शन के अंदर आप अगर आप इसको 5 वे कूलिंग पे चलाएंगे, इसका जो अपर पोर्शन होगा वो -25 डिग्री सेंटीग्रेड पे कूलिंग करेगा। अगर आप इसको नॉर्मल टेम्परेचर के ऊपर चलाते हैं तो ये -18 तक जो है ना ये कूलिंग करेगा। इसके अलावा ये जितनी ऑटोमेटिक सेंसर इसके अंदर लगा होता है, जितनी फॉर एग्जाम्पल बाहर अगर टेम्परेचर आपका ज़्यादा हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक कूलिंग को अपना हाई कर लेगा, अगर टेम्परेचर कम होता है तो ऑटोमेटिक ये कूलिंग को कम कर लेगा।
इसी तरह नीचे वाला जो इसका लोअर पोर्शन है वो आपका -3 तक जो है ना वो कूलिंग करता है। ठीक है, फिर इसको आप ऑटो के ऊपर लगा सकते हैं, फिर आप इसकी कूलिंग को मेंटेन कर सकते हैं, दोनों पोर्शन को अलग-अलग से। अगर आपने फ्रीज़र की कूलिंग ज़्यादा कर रखनी है, फ्रिज की नॉर्मल ही कूलिंग करनी है, तो उसके वाले से भी ये इसका जो टेम्परेचर है आप उसको मेंटेन कर सकते हैं। आप फ्रीज़र को 5 वे कूलिंग पे रख सकते हैं और फ्रिज को नॉर्मल कूलिंग के ऊपर आप इसको मेंटेन कर सकते हैं। ये देखें, जैसे कि उन्होंने यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ये नीचे वाला पोर्शन है और ऊपर वाला पोर्शन है, उसके ऊपर आप 5 वे कूलिंग कर सकते हैं, नीचे वाले के ऊपर नॉर्मल कूलिंग जो है ना आपकी हो जाती है। ठीक है, और इसके लास्ट में हम आपको बताते जाएं कि इसके ये जो उन्होंने एग दिए हुए हैं, नेचुरल एग होते हैं, उनके जो ऊपर वाले छिलके होते हैं उनको उन्होंने उनके साथ उन्होंने ये एग ट्रे बनाई है, ये दोनों की दोनों। ठीक है, ये एक बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने एक डिफरेंट चीज़ उन्होंने दी है। अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो पीछे से पूरा कंसील्ड है। अगर आप इसको कैबिन के अंदर भी फिट करना चाहें तो ये फिट हो सकता है। इसके लिए उन्होंने नीचे पीछे 2 लॉक दिए हुए हैं, ताकि आप जितना पीछे साइड पे लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिक पीछे लग जाएंगे, ताकि आपको इतनी स्पेस की बैक साइड पे जरूरत होगी, आप पूरा पीछे नहीं लगाएंगे। तो ये एक इंतहाई खूबसूरत ज़बरदस्त ये इसका है। अब इसके अंदर जो हम आपको इसका अभी हमने रिव्यू दिया है, ये एक फ्रीजर और फ्रिज के साथ है। अगर इसके अंदर कंपनी ने ग्लास डोर भी बनाया हुआ है मॉडल, और इसके अंदर साइड बाय साइड भी है। एक राइट साइड इसकी फ्रीजर वाली होगी, लेफ्ट साइड फ्रिज वाली होगी। तो ये वाले मॉडल भी कंपनी ने सेम इसी के अंदर लॉन्च किए हुए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको उसका भी बताएंगे, और वो इससे थोड़ा बड़ा साइज होगा, उसके वाले से भी हम आपको थोड़ी सी डिस्कशन बताएंगे, तो थोड़ा सा उसके अंदर डिफरेंट है। ये ज़्यादातर फीचर सेम है, लेकिन 1-2 फीचर का डिफरेंट है। हम आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, हमें लाइक सब्सक्राइब जरूर करें, हमारे चैनल को लाइक जरूर करें, शेयर करें, ताकि आपके जितने भी जानने वाले हैं उनको पता चल सके। अगर कोई भी किसी बंदे ने भी कोई भी चीज़ परचेज करनी हो तो वो अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स की तरफ आए, उमैर चौधरी से मिले, आपको एक बेस्ट मशवरा भी दिया जाएगा, और एक पाकिस्तान में सबसे लोएस्ट प्राइस के ऊपर आपको चीज़ मिलेगी। और पूरे पाकिस्तान में अगर आप होम डिलीवरी भी चाहते हैं तो हम आपको वो भी करके देंगे। हम आपको इंस्टॉलमेंट के ऊपर, अगर आप किसी बाइक का प्लान हो इंस्टॉलमेंट पे लेना चाहता हो, तो हम उसको भी ये इंस्टॉलमेंट के भी एक बेस्ट प्राइस हम उसको करके देंगे, ताकि वो पूरे साल के अंदर अपनी लोएस्ट प्राइस के अंदर अपना एक घर की एक ज़बरदस्त चीज़ जो है ना वो बना सके। इजाज़त दीजिए, मैं चौधरी को। अल्लाह हाफिज़।